घोड़े की तरह दिखने वाला नीलगाय यह बड़ा ताकतवर जानवर है। इसके शरीर की बनावट भले घोड़े के समान न हो, लेकिन इसका पूरा शरीर घोड़े की तरह तराशा हुआ होता है। घोड़े को जहाँ भागते हुए देखना बहुत सुंदर लगता है, वहीं नीलगाय भागते समय अटपटा लगता है और इसकी रफ्तार भी काफी धीमी होती है। इस वजह से इसके शरीर का पिछला हिस्सा अगले हिस्सों से कम ऊंचा होता है और नीलगाय बाघ और तेंदुए का आसानी से शिकार बन जाता है। हालांकि बड़ा नर नीलगाय बाघ के कभी कभी छक्के छुड़ा देता है। ऊंट की तरह नीलगाय भी बिना पानी पिए कई दिनों तक रह सकता है। नीलगाय के आगे के पैर पिछले पैरों की तुलना में अधिक लंबे और मजबूत होते हैं। नर नीलगाय की गर्दन पर सफेद गुच्छा रहता है और उसके पैरों पर घुटनों के नीचे एक सफेद पट्टी होती है। नीलगाय की सूंघने और देखने की शक्ति तो अच्छी है, लेकिन उसे सुनाई कम देता है।